नमस्कार दोस्तो आज मैं आपको ऐसी जड़ी बुटी के बारे में बताना चाहता हूँ जिसके बारे में शायद आप नहीं जानते हैं यह जड़ी बुटी है यह पत्ता दिख रहे हैं आपको तो दोस्तो यह जड़ी बुटी है इसका जो पत्ता है और साथ में इसकी च्छा यह पेड बहुत ही बड़ी बीमारी का दर्दारन करता है जैसे हमारी जो हमारे आपने देखा कि शुगर की बिमारी-णोगे होती है वह लोग इस बीमारी की चाल को तो दोस्तों यह जो देख रहे हैं इसका पेड ऐसा होता है यह आप देख रहे हैं तो इसकी चाल को अगर आप रात को थोड़ी सी चाल को अपने रात को गिलास के अंदर डाल रहे हैं और फिर उसको आपने सुवेरे उठकर सुवेरे तरके खाली पेट पीना है जिससे आपक इस बूटी की जरूरत है यह चाहते हैं कि यह बूटी हमें मिले तो वह लोग मेरे इस वीडियो में कमेंट कर सकते हैं और हम उसका साथ में अपना एडर्स भेजें जिससे हम आपको उसी एडर्स पर आपके जो बाई पोस्ट हम यह द्वाई भेज सकते हैं तो दोस्तों मैं आपको बता रहा हूं कि जो मेरी माता-जी यह हैं उनको भी जो शूगर ही बहुत ही जिए जादा हो जाता है और केवार तो उतनी जादा हो जाते थी कि वो कंट्रोल नहीं होती तो फिर हमें किसी ने बताया, बैद जी ने बताया कि ये वाली बूटी होती है, जो इसकी चाल खाने से, दोस्तों ये सिर्फ पाड़ों में पाए जाता है पेड़, ये और कहीं नहीं पाए जाता है, डोगरी मैं इसको क्योड कहते हैं, जो लोग हिम मेरे चैनल का मेंड मकसद है कि लोगों को बताना की कौन सी बूटी किस काम आती है, दोस्तों पाड़ों के अंदर हर बूटी पाए जाते हैं, ये हमाले के अंदर आता है, मैं हिमाचल का रहने वाला हूँ, इसलिए आपको बता रहा हूँ, आप देख सकते हैं, ये जो पती यहां पर जितने पेड होते हैं, किसी भी बूटी से कमनी होता है, हर किसी ने किसी पेड का कोई ने कोई बिमारी से तालुक होता है, चाहे का वो फाइदे का हो या नहीं हो, तो आप देख सकते हैं, और जो लोग ये जड़ी बूटी बंगवाना चाहते हैं, तो दोस्तों ये शुगर की बहुत ही जवर्दस दौई है, जिसको आप खाने से, इसका सिर्फ आपने पानी पीना होता है, ध्यान रहे कि जब आप रात को उसके पानी के अंदर डालते हैं, तो स्वेरे अपने उस शाल को निकाल कर फेंकना नहीं है, उस शाल को आप स्वेरे भी यूज कर सकते हैं, दूसरी बार भी, जब तक उसका असर ने खतम हो चाहिए, उसको पांच बार आप पानी में डाल दो, उसके बाद आपने इसको खतम करने हैं, यह इसका पेड़ है, जो आप देख रहे हैं, यह इसकी पती हैं, तो दोस्तों, अगर आपको लगता है कि इस वीड के बारे में आपको बताऊँगा, जय हिन, जय बारत!